हेलो कैसे सब सभी लोग, वेलकम बैक टू न्यू व्लॉग। दोस्तों आज हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इस गेम की। दोस्तों ये गेम हैंड के लिए बड़ी अच्छी है। दोस्तों इसके अंदर गेम्स भी हैं, उनके नेम भी इधर लिखे हैं। सुपर मारियो भी है और भी ऐसी बहुत ज़्यादा गेम है। इस कंपनी का नाम है सब, और ये जो ये है गेम, इसका नाम है लार्ज स्क्रीन मिनी हैंड हेल्प। 3 लीड है इसके अंदर। अनबॉक्स करते हैं इसको, लेट्स गो। चलो अब हम लोग अनबॉक्स करते हैं। मेरे पास एक दोस्तों मैंने अनबॉक्स कर दिया। दोस्तों इसके अंदर बड़ी अच्छी चीज़ लग रही है। दोस्तों ये तो एक गेम है। दोस्तों इसको अब स्टार्ट करते हैं। तो ये तो बिल्कुल स्टार्ट है। दोस्तों अच्छी लग रही है। सेलेक्ट का बटन है, सेलेक्ट का बटन। सुपर मारियो खेलते हैं दोस्तों। हाँ ये क्या हुआ, ठीक है दोस्तों। दोस्तों तो बड़ी अच्छी चल रही है। 1 प्लेयर हाँ, इसके अंदर और कुछ भी है। 2 प्लेयर्स खेल सकते हैं इसके अंदर। भाई साहब ये तो बिल्कुल, भाई इसकी रेट भी इतनी अच्छी है, पता नहीं चल रही कितने की है। दोस्तों इसको बंद करते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये क्या दोस्तों, ये भी उसके जैसे लग रही है। यहाँ पर बना हुआ है। 2 प्लेयर्स खेल सकते हैं इसके अंदर, पता नहीं। और सर्च करने के बाद पता चला ये इसके अंदर 2 प्लेयर्स खेल सकते हैं। और इसके अंदर क्या है, तब तक खोलेगी अभी। दोस्तों इसके अंदर एक लीड है, वहाँ पे गेम एक बार गेम तो देखते हैं। गेम हाँ गेम की है। दोस्तों इसको छोड़ो, इसके अंदर और कुछ भी है मेरे ख्याल से। ये क्या है दोस्तों, लेज़र लाइट लग रही है। अबे भाई ये तो बड़ी अच्छी है। ये क्या, और इसके अंदर ब्लू लाइट भी है, वाइट भी है। भाई साहब ये क्या है, रोलर। अबे भाई ये तो जब घूम रहा है ये। अबे भाई साहब ये इतनी सी में इतना ज़्यादा कुछ है। दोस्तों अभी मैं आपको इसके वो जो 2 हमें वो मिले थे, ये और ये, इसका भी हम लोग जोड़ने की कोशिश करते हैं, फिर खेलने की कोशिश करते हैं। तो अब हम लोगों ने अब इसको कर दिया है। सुपर मारियो लगाते हैं अब। सुपर मारियो की 2 गेम, 2 प्लेयर्स खेल सकते हैं। अरे भाई इसके लिए बस इतना ही। एक और वीडियो बनाएंगे। अल्लाह हाफिज़।